अस्सलामुअलैकुम कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआ से। तो ये आज की सुबह इतनी ठंडी ठंडी हल्की सी हवा चल रही है, लेकिन आगे से व्यू इतना अच्छा नहीं है जो मैं आप सबको दिखाऊं। लेकिन मुझे जो फील हो रहा है वो मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने मोटर चलाई है ताकि पानी भी आ जाए साथ साथ। पानी के बगैर तो गुजारा होता ही नहीं है। बाकी माशाल्लाह मौसम भी काफ़ी बेहतर है। पता नहीं क्यों बारिशें हो ही नहीं रही काफ़ी टाइम से। सुन अखबार न्यूज़ में सुनाते रहते हैं कि बारिश होगी बारिश होगी, बारिश तो होती नहीं है। बाकी दूसरे शहरों में सुना है कि बारिश हुई है, हमारे हैदराबाद में तो बारिश नहीं हुई। पता नहीं क्यों। मैं मोटर तो ठीक थी। पानी आ रहा है जी रहेगा और वेट चलता है पानी का। जब सब पानी चलता है तो चलते हैं ठंडा। बच्चे गल चले गए स्कूल तो मैं बैठी थी फारिग, अकेली अकेली। बाकी सब सोए हुए हैं। तो इंशाल्लाह मिलेंगे जब तक सारे बच्चे उठ जाएं। उसके बाद बाकी तो यहाँ से इतनी कोई मज़े की हवा आती है, मैं कहती हूँ बस यहाँ पे चारपाई लगा के बैठ जाऊँ यहाँ पे। बस ऐसा कुछ ख़ास नहीं है। काफ़ी टाइम से मैंने सहन नहीं धोया, कितना गंदा हुआ है क्योंकि तो देखती हूँ यहाँ से। इंशाल्लाह के दिन बेहतर है, इंशाल्लाह सही है वे। तो यहाँ पे सुबह का व्लॉग मैंने थोड़ा बहुत बना लिया था। उसके बाद आ गई मैंने आज आलू मटर के चावल बनाए थे दोपहर के खाने में। तो बस यहाँ पे मटर तो मैंने पहले से ही छील के रख दिए थे, सारी कटिंग वगैरह करके रख दी थी। उसके बाद मैंने बस इसमें ऑयल वगैरह डाल के जो भी मसाले होते हैं, जो भी हर किसी के घर में रेगुलर मसाले चलते हैं होते हैं घर में, उसी में से हम सिंपल सा मटर और आलू पुलाव बना लेंगे। तो बस मेरी यही कोशिश होती है कि मुझे कुकिंग का शौक़ है, तो जो भी मेरे घर में चीज़ें बनती रहती हैं वो मैं आप सबके साथ भी शेयर करती रहती हूँ। जब तक मैं अपनी कुकिंग से व्लॉग नहीं बनाऊँ तो मुझे ऐसे कुछ समझ में नहीं आता कि मैं आप सबके साथ क्या शेयर करूँ। तो इस वजह से मैं जब भी कोई भी व्लॉग बनाती हूँ या कुछ भी चीज़ घर में बनती रहती है तो मैं वो भी सब आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसमें प्याज लहसुन अदरक थोड़ी सी डाल के इसको अच्छी तरह से कलर दूंगी, ताकि डार्क ब्राउन कलर ऐसा या लाइट ब्राउन जो आपको पसंद होता है खाने में के चावलों का कलर, तो वही इतना ही पकाएंगे प्याज को। प्याज को पकाने के बाद मैंने इसमें टमाटर हरी मिर्ची ये वो चीज़ें डाल के अच्छी तरह से भून के आलू डाल के और उसके बाद ये मटर पीस भी साथ में ही मटर भी डालूंगी। अच्छा सा एक सिंपल सा पुलाव बन जाएगा रात के खाने में या दोपहर के खाने में, जिस टाइम आपको चाहिए बना के खा सकते हैं। क्योंकि खाने की टेंशन रहती है सारा दिन, अभी क्या बनाए अभी क्या बनाए। तो इंशाल्लाह आगे आ रहा है रमज़ान, तो उनकी भी पूरी तैयारी कर रहे हैं हम। और एक सरप्राइज़ है आप सबके लिए मेरी तरफ से, तो वो भी मैं इंशाल्लाह आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो आगे इंशाल्लाह अच्छे अच्छे व्लॉग्स आएंगे, देखना मत भूलना। और ज़रूर मेरी वीडियो पूरी देखो, वॉच करो, पूरी वॉच करो और सबके साथ शेयर करो। और जितना हो सके वीडियो पूरी देख लिया करें। तो बस इंशाल्लाह एक चीज़ मेरे वीडियोस में आपने शायद नोट नहीं की, जो मैं आप सबके साथ पहले वाले वीडियोस में सार दिखाती थी और वो मेरे वीडियोस में भी आती थी, जो भी जिसके बारे में मैं कह रही हूँ। अगर आपको समझ में आ गया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अगर नहीं तो इंशाल्लाह कुछ ही दिनों में आपको पता चल जाएगा। तो बस यही है, कुछ तैयारियां चल रही हैं रमज़ान की, कुछ एक सरप्राइज़ है वो भी इंशाल्लाह मैं आप सबको बताऊंगी। तो इसी के साथ बस ये इसको मैंने टमाटर को भून के इसमें मैंने आलू मटर ये भी डाल दिए, इसको भी भूनूंगी अच्छी तरह से। इसकी भी बुनाई होगी। ऑयल मैंने बहुत कम डाला था, बहुत कम, ताकि इतना ऑयल चावलों में मुझे अच्छा नहीं लगता। पूरा सा अच्छा लगता है जो खाने में भी टेस्ट आता।
और किस किस को रमज़ान की तैयारी का इंतज़ार है, कौन कौन तैयारियाँ कर रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मैं भी आप सबके साथ इंशाल्लाह जो भी रमज़ान की प्रिपरेशन होगी, जो भी सेटिंग वगैरह जो भी हम देखते आ रहे हैं, आप मेरे साथ जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, अगले रमज़ान की तैयारी भी मैंने आप सबको दिखाई और बताई थी, शेयर की थी। ये भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो अल्लाह आप सबको रोज़ा रखना नसीब करे, रमज़ान के रोज़े और तरावी नमाज पढ़ना नसीब करे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो बस यहाँ पे मैंने चावलों का आलू में पानी डाल दिया था ताकि आलू अच्छी तरह से मेरे गल जाए। उसके बाद मैं इसमें चावलों का भी पानी ऐड करके चावल वगैरह डाल दूँगी। तो बस यहाँ पे माशाल्लाह माशाल्लाह इतना अच्छा और यम्मी सा पुलाव बन जाएगा बहुत ज़्यादा। तो मैंने चावलों का पानी वगैरह डाल के चावल भी डाल दिए थे। कोई क्लिप्स वगैरह नहीं भी डाल सकते क्योंकि पता है घर में काफ़ी काम होते हैं तो इस वजह से। तो ये मेरे आलू मटर वाला पुलाव रेडी हो गया था। इतना कोई अच्छा और माशाल्लाह यम्मी बना था। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखना, उम्मीद है आप सबको भी पसंद आएगा। तो आजकल मेरी इतनी कोई बाहर आना जाना ये वो नहीं है क्योंकि तबीयत की वजह से। तो मैं गई थी दूसरे घर, तो वहाँ पे कोई इतनी अच्छी मौसम थी बहुत ज़्यादा, क्योंकि छत है उन घर में। तो छत पे हम जाते करते हैं और यहाँ पे कारपेट वगैरह धुल के डाले हुए थे और सूरज भी जैसे ही सर पे ही था, तेज़ सा। शाम की चाय भी पी रहे थे हम। इतना कोई मज़ा दे रही थी, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, बहुत माशाल्लाह अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। उसके बाद आ जाते हैं फिर से रात के खाने में। खाने में मैंने बनाया था लोबिया। लोबिया कहते हैं इसको या राजमा कहते हैं, जो भी आप कहते होंगे, मैं तो इसको फूल बोलती हूँ। तो ये फूल जो आया था मेरा, वो भी एक बाहर कंट्री से आया था। तो बस मैंने आज वो रात के खाने में बनाया। उनके साथ मैंने घर में रोटी बनाई थी जो बाहर की नान की जैसी होती है, लेकिन नान थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनता है, ये डिफरेंट तरीके से। सो वो भी मुझे बहुत माशाल्लाह रात के खाने में ये अच्छा लगा। इसमें मैंने टमाटर, प्याज, ये सारा ब्राउन प्याज को थोड़ा बहुत अच्छा पका करके उसमें टमाटर डाला था और जो स्पाइसेस हो वही डाले मैंने। इतना कोई ख़ास इसमें डलता नहीं। मेरे घर में तो ये राजमा या फूल जो भी ऐसे ही बनता है। आप कैसे बनाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो यहाँ पे ये रेसिपी मेरी नहीं है, अरबिक डिश जो है ये वो ही रेसिपी वही ऐसे ही बनाते हैं वहाँ पे। तो हम भी ऐसे ही बनाते हैं इसको, राजमा। यहाँ पे तो मैंने देखा ज़्यादातर तो राजमा ही बोलते हैं इसको, राजमा हम तो फूल बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छी तरह से इसमें भून के ग्राइंड करूँगी। बस इस टाइम मेरे पास लाइट नहीं थी तो मैंने मशीन में इसको ग्राइंड नहीं किया, वैसे तो मशीन में इसको ग्राइंड करना था। तो इस वजह से मैंने इसको बस चम्मच की मदद से, क्योंकि पहले से ये रेडीमेड गला हुआ होता है डब्बों में जो पैक आते हैं वो। उसके बाद बस थोड़ा सा यहाँ पे घोटना वगैरह लगा के इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था ताकि ये थोड़ा पतला बन जाए। और इसको थोड़ी देर बना के रखो तो फ़ौरन ही ये गाढ़ा भी बन जाता है। तो इस वजह से मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला था। पानी वगैरह डाल के इसको अच्छी तरह से हरा धनिया, हरी मिर्चों के साथ पका के और रोटी के साथ सर्व करते हैं। वहाँ पे इसकी रोटी तो अलग से बनती है और मिलती है ये, लेकिन मुझे उसकी रेसिपी कुछ ख़ास नहीं आती। तो इस वजह से मैं इसको इसी रोटी के साथ मैदे वाली रोटी बना के उसके साथ ही हमने खाया था। तो इतना कोई मज़े का यम्मी लगा बहुत ज़्यादा। अगर आप भी ट्राई कर रहे हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी मेरी ये फूल की रेसिपी। तो इसी के साथ ये थी हमारे रात के खाने की डिश। तो मुझे लाइक शेयर ज़रूर करना, दो में याद रखना। इंशाल्लाह फिर मिलूंगी एक न्यू ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।